Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Today we'll start from page number 215. Start it. Question number 6. 7 hai, 6 humne kar liye. Ajib al-asilat al-atiya. Mata kharaja Ahmad wa akhuhu. Ahmadu. Mata kharaja Ahmadu wa akhuhu min al-fasli. When did Ahmed and his brother go out from the class? Faraja. You can use any word here. No problem. Faraja Baad Darsi. Okay. Faraja Baad Darsi. Okay. Mata dhahabtuma ila makkata. Mata dhahabtuma, when did you both go to Makkah? Mata dhahabtuma ila makkata. We both went. Right, it has passed also. So, Zahabna. Cheek. Zahabna fi Shahri Ramadan. Okay. We went in the month of. Mada sharibat Zainabu wa Suadu. Mada sharibat, what did Zainab and Suad drink? Just a second. Juice. Okay. So, so since it is Sharib Kuma. No, no. Sharib Huma. No. جملے فعلیہ میں ہم واحد فعل استعمال کرتے ہیں جیسے انہوں نے سوال میں واحد فعل استعمال کیا حالانکہ فاعل دو ہیں لیکن فعل ایک ہے واحد ہوگا شاربتا شاربت شریبت کا ویسے مطلب ہوتا ہے شی ڈرینک لیکن یہاں پہ ہم دو کے لیے استعمال کریں گے کیونکہ جملہ فعل ہے اور اگر زینبو و سوادو شریبتا ہو جائے گا پھر اگر جملہ اسمیہ میں آپ جواب دیں گے پھر بالکل شریبتا ہو جائے گا ٹھیک ہے سواد و شریبتا الماء اینا یدرسو حامد و خالد Where does Hamid and Khalid study? Or where do Hamid and Khalid study? Yadrusu Hamidun wa Khalidun fil fasli.
और फिर अच्छा मदरसती फिल जाम होती। तो वही अगर इफ आई एम सेइंग हामिदुन व खालिदुन यद्रुसा हो जाएगा। नहीं ये तो यद्रुसानी फिल मुजारे। फिर मुजारे तो जो है यद्रुसानी होगा। बिल्कुल यद्रुसानी। हामिदुन व खालिदुन मदरसा ماذا تغس اوكي ماذا تغسل آمنة و أمها تغسل what is Amina and her mother washing? What is Amna and her mother washing? Okay. ملابس اوكي So if I use a jumle ismiya, then تغسل آمنة وأمها الملابس. الملابس آئیے آپ نے جملہ فعل جمع میں جواب دیا ٹھیک ہے اگر جو ہے جملہ اسمیہ میں دیتا تو آمنة وأمها تغسلانی الملابس اوکے تغسلان الملابس ٹھیک تعمل ما يلي complete the following المزارع مرفوع okay yes هباني المزارع منصوب لن يذهب المزارع مجزوم لم يذهب مزارع مرفوع يذهبون مزارع منصوب لن يذهبوا مزارع مجزوم لم يذهبوا مجزوم کا مطلب کیا ہے مجزوم کا مطلب ہوتا ہے ویسے تو یہ ہوتا ہے آخر میں جزم ہوتی ہے آخر میں سکون ہوتا ہے اگر واحد لفظ ہو تو اس کے آخر میں مجزوم کا مطلب ہوگا کہ اس کے آخر میں سکون ہے تو یہاں پہ یہ پانچ افعال آپ کو ویسے یاد کرنے پڑیں گے کہ ان کے ساتھ جب لن یا لم لگے گا یعنی کہ یہ جب منصوب یا مجزوم ہوں گے تو ان کے آخر سے ہم نے نون کو ہٹا دینا ہے یاد کرنے تذهبانی مضارع مرفوع المضارع منصوب لن تذهبا المضارع مجزوم لم تذهبا المضارع مرفوع تذهبون المزارع منصوب لن تذهبوا المزارع مجزوم لم تذهبوا مزارع مرفوع تذهبين
مضارع منصوب لن تذهبی، مضارع المجزوم لم تذهبی، هذه هي الأفعال الخمسة، خمسة خمسة، this is the these are the five verbs. ये five verbs कौन सी हैं जो हमने ज़बानी सुनने की कोशिश करें? यज़हबानी यज़हबूना तज़हबानी तज़हबूना तज़हबीना, ये पांच हैं, ठीक है? ये पांच यज़हबानी यज़हबूना तज़हबानी तज़हबूना ये बोल और तज़हबीना, ये पांच टोटल हो गए, ठीक है? बस बात ये याद रखनी है कि जब ये मंसूब या मज़ूम होंगे तो इनके आखिर से नून को हटा देने हमने, सही हो गया? आगे इराबुल अफ़ाल खमसा का मतलब ये अरकात इन पांच अफ़ाल की, इराब ऐसे अरकात के मुझे कहते हैं हालत को, लफ्ज की जो हालत होती है उसको हम इराब भी कहते हैं। अच्छा जी, तुरफाओ बी सबूत इन नूनी, यानी कि जब इनके साथ नून साबित होता है, जब नून इनके साथ लाजमी होता है लिखा हुआ होता है, तो इसका मतलब होता है ये लफ्ज तुरफाओ यानी कि मरफू है, नून निशानी है इसकी मरफू होने की। वतुन सब वतुज जमो बिहसफ नूनी, और ये मंसूब और मज़ूम हो जाते हैं नून के डिलीट होने से, यानी कि नून होगा तो ये मरफू हो जाएंगे, अगर नून डिलीट होगा तो ये मंसूब और मज़ूम हो जाएंगे, ठीक है? तरफ इससे क्या बनाना वो तुरफाऊ मरफू हो जाते हैं, तुरफाऊ दे ओके बिकम मरफू। ओके बसु तन बी नोम सुबूतिन, बी सुबूतिन, बी सुबूतिन यस वतुन सबु वतुजमु वहज़ फ़नून बी हस्फी नूरी, बी हस्फी नूनी, बिहस्फ़ नून वतुस बहु इस वतुन सबु मनसूब राइट यस एंड दे बिकम मंसूब, वतुजमु एंड दे बिकम मज़ूम बी हस्फ़ नून विदाउट द नून विद द डिलीशन डिलीटेशन ऑफ नून, यानी कि नून के डिलीट होने से ये मंसूब और मज़ूम हो जाते हैं। ओके बिसुबूती का मतलब है कि जो एडिशन है एडिशन तो सही मुनासिब लफ्ज़ नहीं है, सबूत का मतलब होता है पक्का हो जाना किसी चीज़ पे, सबूत का लफ्ज़ी मतलब होता है पक्का हो जाने के, नून का पक्का हो जाना यानी नून जब लफ्ज़ में लिखा होगा तो उस टाइम ये मरफू होंगे। उर्दू में लफ्ज़ होता है ना साबित कदम, ये उससे, सबूत सबूत भी जो आपका होता है सबूत लेके आओ हाँ सबूत लेके आओ प्रूफ लेके आओ, पर ये वाला प्रूफ वाला नहीं है। अच्छा उसके लिए अरबी में लफ्ज़ होता है, एक और लफ्ज़ होता है। चले नेक्स्ट है हमारा आखिरी चैप्टर है इस बुक का, तो उसको बिस्मिल्लाह करें ग्रामर से। Question 31. In this lesson, we learn the adjective. In Arabic, the adjective is called naat, al-naatu, and the noun it qualifies is called the manut. Al-manut. The naat follows the manut and agrees with it in the following four things. One, being definite or indefinite. For example, hadha kitabun jadidun, al-kitabul jadidu sahlun. So here the naat manut is al-kitabu al-jadidu. And then same thing, kitabun jadidun.
So the second one is the case. For example, nominative, accusative, and genitive. First, we look at the nominative case. Al mudarrisul jadidu fil fasli. So this is the nominative case. The new teacher is in the class. Accusative. Sa'altul mudarrisa. Sa'altul mudarrisal jadida. So the new teacher asked. Sa'altu. I asked. I asked the new teacher. Whereas the new teacher asked, hoga sa'altal mudarrisal jadida. क्या मतलब दोबारा पूछे मतलब द न्यू टीचर नए टीचर ने सवाल किया तो साल तल मुदर्रिस अल जदीदा नहीं फिर होगा साला सालल मुदर्रिसुल जदीदु ओके सालल मुदर्रिसुल जदीदु साला लाम के ऊपर फतह आ जाएगा फिर अखذتُ الكتاب من المدرس الجديد is a genitive case I took the book from the new teacher. Next. अगर जो अगर मैं कहता कि जो नए वो टीचर ने सिर्फ किताब ली मुझसे वगैरह नहीं तो अखज़ल किताब होगा उसमें हो जाएगा अल मुदर्रिसुल जदीदु अखज़ल किताबा अखज़ल किताब ठीक है Okay. Then the number. So first we read the definite or indefinite case and then now it's the number. Singular. तो उससे गर्दान निकाल लेते हैं साला हो गया he asked ठीक है अगर दो मर्द होंगे फिर क्या होगा लव्स अगर दो मर्द होंगे तो जो है साला हो जाएगा एक अलिफ ऐड हो जाएगा अगर ज्यादा मर्द आखिर में वाओ अलिफ लगा देंगे सालू ठीक है सालू एक okay. औरत एक औरत होगा सालत दो औरतें सालता सालत दो औरतें भी सालत ही होगा अच्छा अच्छा ओके जुमले इसमें और फिर अच्छा अच्छा ज्यादा औरतें नहीं अब दो औरतों की बात है पहले एक औरत थी अब दो औरतें सालता हो जाएगा ना नहीं बिल्कुल सालता एक औरत सालत और दो औरतें सालता जमा औरतें साल वहाँ पे सालू हुआ था साली होगा साल ना नून फतना साल साल ना ठीक हो गया ठीक है अच्छा जी जमा भी हो गया अच्छा जी मुखातिब आप एक मर्द ने सवाल किया ओके साल था ठीक है आप दो मर्द साल तुम आप ज्यादा सारे मर्द साल तुम आप एक औरत साल थी दो औरतें साल तुम ज्यादा औरतें
साल तुम्हारी होगा, साल तुन। साल तुम। अच्छा जी, अब गायब क्या हो गया ना, सारे ही होंगे। अच्छा जी, मैंने सवाल किया। आपने आना, ओके, आना साल तू। हम हमने यस साल तू हो गया, साल ना होगा, ठीक है, साल नहीं ना साल। ठीक हो गया। मिस्टर ना, आप इस अखाजा शुरू करें। एक मर्द हो गया अखाजा, उसने लिया दो मर्द। अखजा, अखजा, अखजू, अखजत, अखजता, अखजना। ठीक है, ये अगर गायब। आप एक मर्द। अखजता, अखजतुमा, अखजतुम, अखजती, अखजतुमा, अखजतुन्ना। हाजिर। ठीक है, मैंने अखजतु, अखजना। ठीक हो गया। नेक्स्ट Okay, In this lesson we will the number जो है, ली अखुन कबीरुन। सो आई हैव अ वन बिग ब्रदर, आई हैव अ बिग ब्रदर, आई हैव एन एल्डर ब्रदर। नेक्स्ट इज बिलालुन लह लहू अखवान, लहू है दमाए लहू वो। ओके, बिलालुन लहू अखवानी कबीरानी। बिलाल हैज टू एल्डर ब्रदर्स। हामिदुन लहू इखवतुन किबारुन। हामिद हैज टू एल्डर एल्डर ब्रदर। एल्डर ब्रदर्स। ओके, कुछ मोर मोर देन। नेक्स्ट द जेंडर, फॉर एग्जाम्पल मैस्कुलिन जेंडर, ली अखुन कबीरुन। आई हैव एन एल्डर ब्रदर। फेमिनिन जेंडर, व उख्तुन सगीरतुन एंड अ स्मॉल सिस्टर, यंगर सिस्टर। चार चीज़ें होनी चाहिए, नात मनोत में सेम। पहला है डेफिनेट इनडेफिनेट, यानी कि मार्फा नकरा। दूसरी चीज़ है एराब, जिसको केस कहते हैं, मरफू मंसूब मजरूर। तीसरी है नंबर वाहिद जमा मुसना, और चौथी चीज़ है जेंडर मुजक्कर मोनस। ये चार चीज़ें नात मनोत में सेम होनी चाहिए। नेक्स्ट नेक्स्ट वोकैबुलरी, दल्ला यदुल्लु टू शो और टू बी एडवाइज, यदुल्लु बी एडवाइज्ड, बदा टू बिगिन, यब्दाउ ही बिगैन, बिगिंस। ही बिगिंस। ओके, वसीतुन मीडियम, इन इंसाहा यंतही, इंसाह एंड एंड यंतही इट एंड्स। अल मुजमुल वसीतुन नेम ऑफ एन अरबिक डिक्शनरी। जई गुड हई हईन सिटी और हाय डिस्ट्रिक्ट। हई हाय यून हईन, ओके, हईन सिटी और डिस्ट्रिक्ट। और नेबरहुड भी कह सकती हैं। ठीक है जी, नेक्स्ट लेसन पे आ जाए। और क्या है लास्ट वैसे कानून?
ये पढ़ना है लास्ट ये नहीं वाली। पढ़ना, ये नहीं पढ़ना। अच्छा दरसुल हादिया व सलासून लेसन 31 المدرس أين الطالبان الجديدان؟ Where are the two new students؟ علي هما في المكتبة They are in the library ذهبا ليأخذ الكتب المقررة They both When went out to take the prescribed books. यहाँ पे मकतबा से मुराद बुक शॉप है। अच्छा المدرس متى ذهب when did they go علي ذهب في الحصة الثانية they went in the third period Second. second period Ya Ustazu, O teacher Okay, thanks. أريد أن أشتري معجما عربيا. I want to buy an Arabic dictionary. أريد أن تدلني على معجم جيد المدرس اشتر اسكا مطلب تالي دلني okay so let's see here okay أريد I want أن تدلني to drop off or نهي to show I want أن تدلني I want you to show from the new from the good from a I want you to show me a good dictionary I want you to indicate me a good dictionary Allah ka yahan pe kya hai yahan pe Allah to ke liye istemal hua hai ایسے اس کی لیان بھی ہے لیکن عربی کا طریقہ ہے کہ اس میں اعلیٰ لگاتے ہیں پھر خوبصورتی پیدا کرنے کے لیے اشتری Yes. Ma jamal mojamal wasita. Mojamal wasita. Fa innahu mojaman jayidun. Ishtara is by the Arabic dictionary. By the Sith dictionary. Or just you can say by the mojamal wasit. By the Mojam al Basit. Fine now because it is a new dictionary, right? As it is a very good dictionary. Jayidun good. As it good is a good dictionary. As it is a good dictionary. Wasit ka matlab jo hai medium. Medium. Lekin now. Yeah, I'm use cutting it by the
احمد اليوم ينتهي يومه. ينتهي اليوم اليوم ينتهي الجزاء الثاني الجزء الثاني. جزاء الثاني الجزء الثاني. الثاني الجزء الثاني متى نبدأ الجزء نبدأ ال نبدأ الجزء الثالث ثالثة. سؤال ثالث اليوم اليوم ينتهي today is the ending Today is الجزء الثاني the second ينتهي volume will finish. today the second volume finishes متى when نبدأ الجزء الثالث when the third lesson will start نبدأ का क्या मतलब है? start when we will start Yes, when will we start the third volume, okay? Third part, okay? we start the okay the third volume المدرس في الأسبوع القادم إن شاء قادم. الله in school in the holidays In the next week, inshallah. قادم آنے والا next week. in the next week inshallah نقر اليوم الصفحتين الأخيرتين من الجزاء الثاني من الجزء الثاني نقرأ اليوم الصفحتين الأخيرتين من الجزء الثاني من الجزء الثاني نقرأ we will read today الصفحتين two pages صفحتين الأخيرتين الأخيرتين two last pages okay two last pages من from ال جزء الثاني الجزء from الثاني جزء الثاني from the second second lesson volume the second volume تمارين exercises أجيب عن الأسئلة الآتية answer to the following questions أين ذهب أين ذهب الطالبان الجديدان ولم هو ولما هو ولما بس كل لما ही पढ़ेंगे And where, okay, Aina, where did the two new students go out? And why? Zahabat Talibanil Jadidani. Where did they go? Fil, to the bookshop. Fil Maktabati. Ila al Maktabati. Acha, okay. أنيل المكتبتي إلا المكتبتي ठीक हो गया next إلا المكتبتي to take the prescribed book ليأخذ ليأخذ الكتب المقررة كتب المقررة كتب ماذا يريد علي ماذا يريد علي أن
यश्तरी। सो मेरा सवाल है कि जब क्योंकि ऊपर का जो है आई ना जहाबाई आएगा ना, बिल्कुल, यहाँ पे ये जुमले फेलिया है तो सिंपल जहाबा होगा, अलिफ नहीं होगा। अगर हम यूँ कहें आइन तालिबानिल जदीदानी जहाबा, जुमला इस्मिया बन गया, फिर आखिर में अलिफ लाजमी है। यहाँ पे जो अली, ये भी जो है ये भी जुमले फेलिया है ना। जुमले फेलिया बिल्कुल, यस। तो हम यहाँ पे यूरीदू क्यों इस्तेमाल कर रहे हैं, यूरीदा क्यों नहीं करते? इसलिए यूरीदू ये वाहिद है, वाहिद। यू अच्छा, अगर दो होते अली युन व हिशामुन रहते तो यूरीदा होता। यूरीदानी होता क्योंकि मुजारे है, माजी में होता है अच्छा, अरादा, मुजारे में होता है यूरीदानी। माधा यूरीदु अलीयुन अन या आई अश्तरी, व्हाट डज अली वांट टू बाय? ही वांट्स टू बाय डिक्शनरी, यूरीदु अलीयुन आई अश्तरी मुजमन अरबियन, और ही वांट्स टू बाय एन अरबी डिक्शनरी। मता यब्दाउ तुल्लाबुल जज़ा थालिसा الجزء الثالث जुज़ा थालिसा। متى يبدأ الطلاب طلاب الجزء الثالث الجزء الثالث متى يبدأ when do the students start the third volume? when will the students start the third volume? Okay, in the next week inshallah. أسبوعين قادمة إن شاء الله. سيبدأ في أسبوع، سيبدأ الطلاب في أسبوع القادم إن شاء الله. أوكي، Next is in the mu'jamun jayyidun. I have a good dictionary. Huna jayyidun naatun. Achha, here jayyid is naat. Good is naat. النعتُ يدبو منوط. أوكي، النعتُ يدبو المنوط في الأمور الآتية. The knot follows. Not follows the manhood in following matters. अच्छा, आपको आपको ये हरकत और इराब में फर्क पता है? following matters नहीं, क्या क्या नहीं? हरकत और इराब में फर्क? नहीं, ठीक है, स्क्रीन देखें फिर।
किताबु अच्छा जी, इसमें देखिए मैंने जो किताबुन में शुरू वाली हरकतें वो मैंने रेड कलर से लिखी हैं और आखिरी हरकत को मैंने सबज से लिखा है ग्रीन से। ये क्या हो गया? अच्छा, इसी तरह अल किताबों में भी मैंने ये शुरू वाली हरकतें रेड कलर से लिखी हैं और आखिरी वाली जो हरकत है, आखिरी वावल है, उसको ग्रीन से लिखा है। तो जो लफ्ज़ की आखिरी हरकत होती है उसको हम एराब कहते हैं, लफ्ज़ की आखिरी हरकत को एराब कहते हैं, और बाकी जो लफ्ज़ की हरकत होती हैं उनको हम हरकत ही कहते हैं सीधा सीधा। ठीक है, पहला चीज़ समझ आ गई। ठीक है। अच्छा, अब ये जो एराब की जो तब्दीली होती है, फ़र्ज़ किया अभी यहाँ पे मैंने दमा लिखी हुई है या तनवीन लिखी हुई है, इसको मैं चेंज करता हूँ, यहाँ पे फतह लिख देता हूँ, ठीक है, या कसरा लिख देता हूँ, दो कसरा यहाँ पे आएगी, इसी तरह यहाँ पे फतह, यहाँ पे कसरा लिख देता हूँ, तो लफ्ज़ में कोई तब्दीली नहीं होगी और ना ही लफ्ज़ के मतलब में कोई तब्दीली होगी। यहाँ वैसे एक अलिफ लिखा है लेकिन वो मैटर नहीं करता। क्या क्या मैंने? एराब की तब्दीली से लफ्ज़ के मतलब में कोई फ़र्क नहीं पड़ा। ठीक हो गया? लेकिन अगर मैं हरकत चेंज करता हूँ, क्या चेंज करता हूँ? हरकत, अगर हरकत चेंज करूँगा तो लफ्ज़ का मतलब भी चेंज हो जाएगा। ओके, एग्जांपल दूँ? अच्छा वहाबा यज़हबु नहीं, ज़हबा यज़हबु फेल है, ये फेल अच्छा की बात नहीं हो रही, ये जो हरकत होती है ये बात, हरकत और इराब सिर्फ इसम में होती है, इसम में, तो इसलिए मैंने आपको एग्जांपल इसम के दी है, वो फेल अलग चीज़ है, उसके अलग कानून है, उसमें तो इराब होती है। अच्छा किताबुन और अल किताबु द बुक और जो है अ बुक लेकिन मैं फ़र्ज़ किया इसमें मेन चीज़ किया, अभी मैंने यहाँ पे पढ़ता हूँ अल किताबा, अल किताबी, अल किताब हो, तीन लफ्ज़ मैंने पढ़े ना, तीनों का मतलब क्या है? सेम है, दी बुक। बात समझ आई नहीं आई अभी भी? अच्छा ठीक है, अगर यहाँ पे मैं इसको एक और, मैं आपको मिसाल देता हूँ, ठहरा मैं एक और मिसाल देता हूँ, फिर आपको सही समझ आएगी मेरी बात। ये नया लफ्ज़ देखें, सही है, हाँ ये ठीक है, अच्छा जी, इस लफ्ज़ को पढ़ें और इसका मतलब बताएं मुझे। कुतुबुन बुक्स क्या मतलब है? बुक्स, बुक्स अच्छा जी, अब मैं यहाँ पे इसको पढ़ें, कुतुबुन बुक्स ये बुक्स है, कोई मतलब में तब्दीली थी, यही मैंने एराब चेंज कर दी लेकिन मतलब में कोई तब्दीली नहीं आई। आप पढ़ें इस लफ्ज़ को। कुतुबुन बुक्स ये अच्छा, अब अगेन मैंने एराब चेंज कर दी लेकिन मतलब में कोई फ़र्क नहीं पड़ा। अब मैं क्या करता हूँ, एराब को रहने देता हूँ, नहीं छेड़ता, मैं इसकी हरकत को चेंज करता हूँ। आप पढ़ें इस लफ्ज़ को। कुतिबा कुतिबा, क्या मतलब है इसका? हीरोट इट वाज रिटन, कुतिबा, इट असल वाज रिटन। अब देखें हरकत की तब्दीली से क्या हुआ, लफ्ज़ चेंज हो गया, मतलब चेंज हो गई, लेकिन एराब की तब्दीली से ना तो लफ्ज़ चेंज हुआ ना मतलब चेंज हुआ। समझ आई बात? अभी भी नहीं आई? ठीक है हाँ समझिए बताएं, एराब की तब्दीली से क्या लफ्ज़ में या मतलब में तब्दीली होती है? नहीं होती है सिर्फ जो है हरकत की तब्दीली से होती है ठीक हो गया। अच्छा जी, सवाल फिर ये भी पैदा होता है कि अगर एराब की तब्दीली से कोई ना मतलब में तब्दीली हुई है ना वर्ड में कोई चेंज हुई है, तो हम एराब को क्यों चेंज करते हैं? क्योंकि मुझे मरफू मज़ूम और जो है तो इसके लिए करते हैं चलो ठीक हो गया, नेक्स्ट।
fil arabi in the arab nahu fil arabi in the arab nahu is nah like nahu like nah jaisa ki urdu mein hum kehte hain jaisa ki okay like haza kitabun jadidun this is new book qara'ta kitaban jadidan ठीक है करातू भी ठीक है करात भी सही है कराती भी ठीक है qara'ta you are reading new read good book you read new book you read a new book next hazasmu kitabin jadidin this name this name is a new book ismu kitabin jadidin this is a name of new book oh this is the name of a new book okay یعنی کہ نعت اور منوت کی اعراب ایک ہی ہونی چاہیے سیم ہونی چاہیے ٹھیک ہے اعرابی حالت سیم ہونی چاہیے نیکسٹ التذکیر و تانیث نحو نحو تذکیر کہتے ہیں مسکلینٹی تانیث کہتے ہیں فیمینٹی اوکے یعنی کہ جنڈر سیم منوت کا اچھا ماسکلینٹی اینڈ فیمینٹی نحو لائک احمد لہو لہو بن کبیر و بنت صغیر احمد ہیز اے بگ سن اینڈ اسمال ڈاٹر اوکے ایز اے اولڈ سن اینڈ ینگ اسمال ڈاٹر اوکے الافراد التشنيك والجمع جمع تس الافراد والتثنية والجمع مفرد کی جمع ہوتی ہے افراد یہ کہتے ہیں سنگولر کو تثنية singular and dual and plural افراد الافراد مفرد کی جمع افراد ہوتی ہے singulars اس کو انگلش میں کہیں گے پھر singular و تثنیت and dual والجمع plural یعنی کہ مضبوط واحد ہوگا تو نعت بھی واحد ہوگی اگر منوط مثنیٰ ہوگا تو نعت بھی مثنیٰ ہوگی ٹھیک ہے اوکے لائک لنا مدیر صالح مدیر صالح و مدرسانی جدیدان اور مدرسانی جیدان جیدان سو نارو وی لنا ہیو مدیر صالح از righteous headmaster نیک صالح اوکے اینڈ مدرسانی جدیدانی اینڈ ٹو نیو ٹیچر نیو نہیں ہے گڈ مدرسانی جیدانی ٹو گڈ ٹیچرز ٹو گڈ ٹیچرز نیکسٹ و زملاؤ مجتہدون and hard working friends friends or colleagues colleagues ہوتا ہے لیکن یہاں پہ friends class mates کے لیے استعمال ہوا ہے class mates کے لیے اس جملے میں ایسے colleagues مطلب ٹھیک ہے التعریف والتنکیر نحو definite, نحو definite.
Okay, definite, indefinite. Like indi sayarun jadidatun. I have new car. Asayaratul jadidatu ughaliyatun. The new car is expensive. Aina Muhammadul Yabaniu. Is Muhammad from Japan? Where is Muhammad Japani? Oh, where is Muhammad Japan? अब रुके, एक जुमले में उसने हमें ये बताया था कि अगर मनूत मारफा होगा तो नात भी मारफा होगी। तो इसमें मोहम्मद के साथ तो अलिफ लाम नहीं है, लेकिन जापान के साथ अलिफ लाम है, ये क्या बात हुई? यबानी के साथ। मुझे साहब आपको क्योंकि मुझे एक तो जो है उसकी नेशनलिटी के बारे में बात हो रही है, नहीं तो जो है हम उसको हमेशा डेफिनेटली रखते हैं। अगर हम कहें यबानी, इसका मतलब होगा कोई भी जापानी मर्द, किसी एक को हम स्पेसिफाई नहीं करेंगे, नकरा हो जाएगा। क्या हो जाएगा? यबानी एक नकरा जापानी आदमी हो जाएगा। लेकिन अगर हम कहें अल यबानी, फिर इसमें एक खास जापानी आदमी की बात हो रही है। तो अल यबानी क्या हो गया? मार्फा, एक खास हो गया, डेफिनेट हो गया, तो वो मार्फा हो गया। अब जो मोहम्मद है, इसके साथ अलिफ लाम तो नहीं है, लेकिन ये क्या है? प्रॉपर नाउन है, यानी कि किसी खास बंदे का नाम है। तो खास बंदे के नाम को अरबी में कहते हैं अलम। अलम क्या होता है? मार्फा होता है। मार्फा की किस्में होती हैं चार, तो पांच होती हैं। हाँ, पांच होती हैं। उनमें से एक अलम होती है, और एक इसमें इशारा होती है, फिर ये इस मौर बिल अलिफ लाम होती है, फिर ये हाजी हातानी, तो खैर हो गया, एक और थी हाजी। हाँ, प्रोनाउन जमीर, पहली होगी इसमें अलम, दूसरी होगी इसमें इशारा, तीसरी होगी इसमें जमीर, और चौथी होगी मौरफ बिल अलिफ लाम। ये चार निशान होती हैं मार्फा की किस्में। तो मोहम्मद जो है इसमें इसमें अलम कैटेगरी में अलग है। और इसमें अलिफ लाम। हाँ, इसमें ये मार्फा है इसमें अलम की वजह से, और यबानी मार्फा है अलिफ लाम की वजह से। ठीक हो गया? अच्छा, तो ये दोनों लफ्ज मार्फा है। तो ये चार हुए ना, इसमें अलम, इसमें आपने कहा इसमें शारा। बिल्कुल, पहला हो गया इसमें अलम, दूसरा हो गया इसमें उशारा, फिर तीसरा इसमें है इसमें इशारा, जमीर, और चौथा है मारफ बिल अलिफ लाम। और एक और पांचवी भी है। पांचवी होती है या मुखातिबा। किसी भी लफ्ज के साथ हम या लगा दें किसी बंदे के साथ, जैसे या राजुलू, तो राजुल भी मार्फा हो जाएगा। वैसे राजुल नकरा होता है, लेकिन जब उसके साथ या लगाते हैं तो फिर मार्फा। ये लिखी दूं मैं आपको? या हाँ जरूरी है, इम्पोर्टेंट है थोड़ा ये वैसे जो ग्रामर के लेक्चर मैंने शुरू किए हुए ना, उनमें ये इस पे मैंने एक अलग लेक्चर भी बनाया हुआ है, और आप लोगों को दोनों को मैंने मैसेज भी किया था, खैर लेकिन शायद आप दोनों बिजी थे। अच्छा जी, पहला हो गया मार्फा। ये टाइप्स ऑफ मार्फा है, क्या है? टाइप्स ऑफ मार्फा, टाइप्स ऑफ मार्फा। ठीक है। पहली होगी इसमें अलम। इसमें अलम कहते हैं प्रॉपर नाउन, किसी खास मशहूर जगह, शख्स, चीज का नाम, जैसे कुरान हो गया, लंदन हो गया, मक्का हो गया, इस्लामाबाद हो गया, पाकिस्तान हो गया, तो इसको हम कहते हैं इस्मे आलम। ठीक होगा? ये मार्फा की पहली किस्म है। दूसरी चीज़ है इसमें उशारा। इसमें उशारा से मुराद हाजा, हाजी, हाजानी। तो ये जितने भी लफ्ज़ हैं ये भी मार्फा हैं। कौन से? हाजा, हाजी, हाजानी, हातानी,
इनको हम इसमें इशारा कहते हैं और ये भी मार्फा हैं। ओके अच्छा जी, तीसरा है ज़मीर। इसमें ज़मीर में होता है हुआ, ही या, हुमा, हुन्ना, ये सारे भी क्या हैं, मारिफा। ठीक, चौथा है मौरफ भी अलिफ लाम, यानी कि जिस भी नकिरा लफ्ज़ के साथ आप अलिफ लाम लगा देंगे वो होगा मारिफा, वो क्या होगा, मारिफा। अच्छा जी, पांचवी जो किस्म है वो है या मुखातिबा, जिस लफ्ज़ के नकिरा लफ्ज़ के साथ हम या लगा देंगे वो हो जाएगा मारिफा। जैसे रजुल नकिरा लफ्ज़ है, इसके साथ जब या लगा दिया या रजुलू, तो हम एक ख़ास आदमी को उससे बात कर रहे हैं, तो रजुल भी मारफा हो जाएगा। तो ये मारफा की पांच किस्में। ठीक हो गया, पहली इलम, इसमें अलम यानी कि ख़ास जगह मशहूर चीज़ का नाम, दूसरा इसमें इशारा हाजा हाजी हातानी, तीसरा ज़मीर है हुआ ही या हुमा हुन्ना, फिर चौथा है अलिफ लाम, जिस लफ्ज़ नकर लफ्ज़ के साथ अलिफ लाम लगा देंगे जैसे अल अर्रजुलु अल किताबु, तो ये मारफा बन गए। और पांचवा है या लगाने से, या रजुलु या वलदु या बिंतु, तो ये भी जिस लफ्ज़ के साथ या लगाते हैं वो मारफा बन जाता है। ठीक, मैं इसमें आपको एक छोटी सी वीडियो भेजूंगा, कोशिश करना आप देख लेना वो, ये कोई 10 मिनट की शायद वीडियो। अल-याबानी यू, वेयर इज मोहम्मद द जापानीज? ओके, हाता दफ्तरु का, हाथी दफ्तर का, हाती दफ्तर का अल-अव्वला, टेक दिस फर्स्ट ब्रिंग, ब्रिंग द फर्स्ट, योर फर्स्ट नोटबुक, अपनी पहली कॉपी लो। ब्रिंग फर्स्ट अच्छा जी, अब यहाँ पे देखें जरा, नात मनूत कौन से है इस जुमले में? जो है दफ्तर जो है नौत है, मनोज जो है अव्वल है। दफ्तर मनूत है, अव्वल नात है। ठीक, ओके, उल्टा हो गया। अव्वल क्वालिटी होती है ना, पहली पोजीशन। सही, अच्छा जी, ये नकरा है या मार्फा है? दफ्तर कल अव्वल है। ये मार्फा है, क्योंकि ठीक है, जो है मारफा। दफ्तर का अच्छा जी, तो ये जो नात है अल अव्वल अव्वला, ये किस वजह से मारफा है, हमें कैसे पता चला कि ये मारफा है? क्योंकि जो है जमीर के साथ एसोसिएटेड है, इसलिए नहीं। इसलिए क्योंकि इसके साथ अलिफ लाम, अव्वल जो ओ होता अच्छा, अल्लाह, अच्छा, अलिफ लाम की वजह से हमें पता चल गया कि ये मारफा है, ये इसको हम कहेंगे मौरफ भी अलिफ लाम। अच्छा जी, दफ्तर, दफ्तर क्यों मारफा है? क्योंकि जो उसमें का है दफ्तर का ठीक है, जमीर के साथ जमीर है वो। है और उसके साथ ही इसमें इशारा भी है, इसमें इशारा भी हमें बता रहा है कि ये मारफा लफ्ज है, क्योंकि इशारा ने इसकी तरफ इशारा किया है। ठीक, अभी आप दोनों में यहाँ से लेक्चर शुरू कर दें या इसको ख़त्म करें, आज ख़त्म करते हैं इस बुक को, करो, ख़त्म करते हैं इसको, इतना अइन नातु वल मनूतु, नाता वल अइन मनूता। अच्छा, अइन नाता वल मनूता फी कुल्ली मिसालिन मिम्मा याति। यकीन का मतलब है निशानदेही करें, नात और मनूत की निशानदेही करें हर मिसाल में जो नीचे आई हुई है, बस हमें नात मनूत बताने शुरू हो जाए।
उरीदु अन अशरबा माअन बारिदन, उरीदु आई वांट टू ड्रिंक कोल्ड वाटर। उसमें जो है नात हो गया, वाटर वाटर जो है मनूत हो गया, बारिदन जो है नात हो गया। नेक्स्ट भी अकरा उल कुरान अल करीमा कुल्लू सु सु कुल्ला कुल्लू सु कुल्ला कुल्ला सबाहिन। आई रीड दी अकरा उल कुरान अल करीमा। सो यहाँ पे कुरान अल करीम और अल कुरान जो है आपका मनूत और जो है करीम नात है। कुल्ला सबाहिन ये तो कुछ नहीं है। अस्कुनु फी बैतिन जमीलिन। सो बैतिन जो है आपका हो गया मनूत, जमीलिन हो गया नात। ला तक्तुबा बिल कलमिल अहमरी। ला तक्तुबा डोंट राइट विथ द रेड पेन। ये दोनों को कहा जा रहा है। दो बंदों को हुक्म दिया जा हाँ रहा है। डोंट राइट था फॉर टू पीपल। ठीक है तो जो है अलकलमी जो है आपका हो गया मनूत और जो है दूसरा हो गया नाम था हमारा जो है नाम। नेक्स्ट फी हयना मस्जिदुन कबीरुन लहू मीनारतानी जमीलतानी। फी हयना क्या है फी है ये ना। ओके इन आवर नेबरहुड, इन आवर डिस्ट्रिक्ट, इन आवर सिटी। बराबर इट हैज टू ब्यूटीफुल जमीलतानी टू ब्यूटीफुल मिनारेट्स। तो इसमें हो गया फिर ये ना मस्जिदुन जो है हो गया आपका मनूत, कबीरुन हो गया नाथ, सेम थिंग मीनारतानी जो हो गया मनूत और जो है हो गया नाथ जमीलतानी। आइनन मुदर्रिसुनल जुदुदु वर आर दी टू वर आर दी न्यू टीचर्स। ओके सो मुदर्रिसुनल मनूत जुदुदु हो गया नाथ। नेक्स्ट अक्मिल हफ़स्तु हाफ़िज़ हफ़िस्तु तू हफ़िस्तु सूरतैनी तवीलतैनी। आई मेमोराइज टू लॉन्ग सूरज। सो तवीलतैनी इज द नात राइट। यस एंड मनोत इज सूरत है सूरत करेक्ट। है नी। नेक्स्ट हुम रिजालुन सालिहुन दे आर राइचियस मेन। सालिहुन नाथ एंड मनोत इज रिजालुन। ओके أين أخوك الصغير؟ Where is your younger brother? एक चीज रुके। हम रिजालुन सालिहुन, ये लफ्ज जो है ये नकरा है या मार्फा है? ये नकरा है।
ठीक है, ये रिजालुन भी नकरा है और सालिहुन फिर डेफिनेट नकरा हो जाएगा। ठीक है, सॉलिहुन प्रॉपर नहीं है, प्रॉपर नाम। नकरा नकरा। अच्छा नकरा। आईना अपू का सवेरू, वेर इज योर यंगर ब्रदर? सवेरू इज नॉट हियर एंड मनोज इज योर ब्रदर अपू का। यस, अखू अख माँ जो मनोत और सगीर हो गया नाथ। माज खाला लग अहमदुल पाकिस्तानी माजा व्हाट डिड यू से एंड व्हाट डिड यू से टू अहमद अहमद पाकिस्तानी। ही सेड व्हाट डिड द अहमद पाकिस्तानी सेड टू यू। ओ व्हाट डिड अहमद पाकिस्तानी से टू अहमद So, मनोत। Ahmed is the Manut, right? यस Pakistani Punjabi. करेक्ट। अर्थ मिल जुमलातिन कुल्ली जुमलतन उल्ला कुल्ली जुमलातिन। कुल्ला जुमलतन मिम्मा याती بناءة مناسب واضبطه واضبطه بالشكل complete each of the sentences which are below with not manut With appropriate knot. with appropriate not with appropriate not and then it says and was bit predicated And vowelize it vowelize it with the vowels. And vowelize it with the vowels. akal akal tu ta'aman laziz lazizan وشربت قهوة حار بطن قهوة حارة حارة منصوب है क्योंकि इसके ऊपर फेल का एक्शन हो रहा है, मफ़ूल भी ही बन गया। طعام لذيذ लजीजन Lazizan. I ate delicious food and drank hot tea. हॉट कॉफी। ओके, नेक्स्ट अहमदुल्लाबुल अहमदुल्लाबुल जुदुदु Where are the new students? Next, Li Akhawani. Okay, Li Akhawani Sagiratani. صغيراني Sagirani, sorry. Sagirani, Ukhtani Kabiratani. I have. Two younger brothers and two older sisters. Next. اشتريت اشتريت قلمين क्या है ठीक है। इस तरह ही तो कलमैनी आगे। इस तरह कलमैनी
कलर अगर आपको जो है रेड टू न्यू पेंस तो अहमर ही नहीं होगा, फिर अहमर होगा ना। रवानी मरफू हो गया हमरैनी, ये तो हमें चेक करना पड़ेगा इसकी कलर्स की मंसूब हालत क्या होगी। अगर फर्ज कर दिए कलर छोड़ दें इस तरह ही तो हाँ कलर मई नहीं जदीद ही नहीं। जदीद दही नहीं, ठीक है इस तरह ही तू कलमैनी अहमरैनी, ठीक है हमारा ही नहीं ठीक है। अहमरू अहमरानी अहमरैनी, बिल्कुल ये है। पेंस इन दी सातुन जदीदतुन ओके I have a new watch. Firstly, Makatibu in the class. Makatibu. डेस्क जमा Desk की अच्छा मकतब अच्छा की जमा मकतब ओके मकतब अच्छा अच्छा ठीक है। In the class. There are let's say तवील मुकातिबु नॉन इंटेलिजेंट, अतवलु नॉन इंटेलिजेंट प्लूरल को हम सिंगुलर फेमिनिन कंसीडर करते हैं। ओह मकातिबु अच्छा तवीलतुन, तवील तो there are tall desks. दे आर लॉन्ग डेस्क। चलो तिलका सैयारतु तो दैट कार इज रखीसुन और नहीं अच्छा ये जरूरी मुद और तिलका सैयारतु तो रखीसुन दैट कार दैट तिलक एक्सपेंसिव कार सयारतुल रखीसतु, तिलका सैयारतुल तिलका सैयारतुर रखीसतु राइट यस नेक्स्ट दैट एक्सपेंसिव कार लिल मुदर्रिसिल जदीदी ओके belongs to the new teacher. Uskunu अस्कुनु Uskunu fil mahja fil mahjai. Okay. I live in Mohri. क्या हो गया? माजी क्या है? माजेस्ट्री का मतलब क्या है? ऑस्टर हॉस्पिटल डॉर्मिटरी, और जो होता है ना ठीक लंबा है सा हॉल होता है जिसमें बहुत सारे बेड हाँ पड़े पड़े होते हैं उसमें से डॉर्मेट्री हाँ कहते हैं शायद। फिर माजेल खदीमी चले माजेल कदीमी, ठीक है I live in the old house. Aina sayyaratuka? Aina sayyaratuka? Where is your jadidatuka?
जदीदतुन, अना सियारतुका जदीदतुन। Where is your new car? Ibrahimu dash Talibun. Acha Ibrahimu dash Talibun. Pakistaniyu. Okay, Ibrahimu. Ibrahimu al okay al Pakistaniyu. तालिबुन, मुस्तहिदुन ठीक है, तालिबुन मुस्तहिदुन, करेक्ट। अल्हम्दुलिल्लाह ये किताब यहाँ पे हमारी मुकम्मल हुई है। इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम फिर हम मेरे ख्याल में नाहुल वाजी शुरू कर देते हैं।